थाने की टीम ने बहुत ही अच्छा हथियारों का ज़ख़ीरा पकड़ा है। ये मुहिम हमने इस तरीके से शुरू करी थी कि इस इलाके के क्राइम पैटर्न को एनालाइज करते हुए देखा गया कि यहाँ गोली चलने की वारदात बहुत आम तरीके से अंजाम दी जा रही है। उसके चलते जितने भी यहाँ पे हमारे पास लिस्टेड क्रिमिनल्स थे उनकी हमने एक सिलसिलेवार तरीके से लिस्ट बनाई और उनकी एक्टिविटीज़ को अंडर सर्वेलेंस रखा गया। इसके चलते अभी इसी हफ्ते के दौरान हमारे हाथ में विक्रांत अलियास छटंकी और अक्षय अलियास गोली, ये दो बड़े नोटोरियस क्रिमिनल हमारे हाथ चढ़े। इनकी जब हमने इंटेरोगेशन की तो पता लगा कि ये राहुल काला, जो कि नीरज भवानी का क्रिमिनल जो है उसका एसोसिएट है, उसके लिए दोनों लड़के काम करते थे। जब इनके साथ हमने इंटेरोगेशन में ये बात पता करने की कोशिश करी कि ये वारदात के लिए हथियार कहाँ से लाते हैं, उसके दौरान हमें ये बात पता लगी कि राहुल काला के रिश्ते